बारिश होने के बाद जब पत्तियों पे छोटी छोटी बूंदें आती हैं, क्या आप सबको वो पसंद है? अगर हाँ, तो चलिए आज इसी पे बेस्ड बनाएंगे हम एक ब्यूटीफुल पेंटिंग।
तो ये रही हमारी पेंटिंग ऑन कैनवस जहाँ पर हमने बनाई लीव्स पर छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स। आई होप ये आपको पसंद आई हो और आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं जल्दी वन स्टॉप की नेक्स्ट पेंटिंग क्लास में, जल्दी ही।